नमस्कार, ओज़ो आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि आप किसी भी प्रकार की खांसी से परेशान हैं तो उसको कैसे ठीक करें। इसके लिए 1 चम्मच जीरा, 2 कप पानी, इन दोनों को मिला लें और हल्की आंच पे पकाइए। और ये पानी पककर जब आधी हो जाए तो इसको उतार लीजिए, छान लीजिए और इसमें दोबारा 10-12 तुलसी का पत्ता और 1 चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ मिला लें। इन तीनों को मिलाकर दोबारा हल्की आंच पे पकाइए। जब ये पककर आधी हो जाए तब इसको उतार लीजिए, छान लीजिए और ठंडी हो जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। और इस नुस्खे को आप सुबह शाम पीजिए, जिससे आपकी खांसी में जल्द से जल्द आराम मिलेगी। अगर यह नुस्खा आपको पसंद आई हो तो आप ये नुस्खे को आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। और अधिक जानकारी के लिए और अधिक नुस्खों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल वाली घंटी